हाय फ्रेंड्स, और एक ये इन्फॉर्मेटिव वीडियो आप सबके लिए जिन भाइयों ने अपनी कार्स के अंदर एक अच्छा म्यूज़िक सेटअप लगाया हुआ है, पर एक्सलरेट करने पे या गाड़ी चलाने पे एक हमिंग नॉइस आपको सुनाई देती है, जैसे सूं करके आवाज़, बहुत मिनिमम सी आवाज़ आती है जो एकदम से हमारे हेड को बिल्कुल पिंच होती है और जो हमें अच्छी नहीं लगती। खैर, इतने महंगे सेटअप्स के बाद वो चीज़ें पॉसिबल नहीं होनी चाहिए, पर उसके बावजूद भी वो पॉसिबल हो रही है। तो आप ये प्रोडक्ट अपनी कार में लगा सकते हैं, जो कि स्कॉशे की तरफ से है। इसको इनलाइन सप्रेसर बोलते हैं, जो कि नॉइस को टोटली ख़त्म कर देता है और ये आपके एम्पलीफायर के ऊपर कनेक्ट होगा। और ये प्रॉपर फंक्शनिंग वाला मॉडल है, जिसके अंदर ट्रांसफार्मर आता है और ये बैटरी के थ्रू वर्क करता है। मतलब इसको करंट चाहिए होगा, सेम एज कनेक्टिविटी ऑफ एम्पलीफायर। और आप ये किसी भी गाड़ी के अंदर लगा सकते हो, किसी भी एम्पलीफायर पे लगा सकते हो। ये छोटा सा प्रोडक्ट एक आपका बहुत बड़ा मेजर इशू सॉल्व कर सकता है। तो लेने के लिए विजिट कीजिए हमारी वेबसाइट carconceptshop.com। किसी अन्य क्वेरी के लिए DM कीजिए, ऑर्डर के लिए दिए गए नंबर पर कॉन्टैक्ट